दोस्तों गुड मॉर्निंग। मैं मुकेश भदौरिया आज आपके सामने एक बेहतरीन रिजल्ट के साथ पेश हुआ हूं और मैं आगरा उत्तर प्रदेश से बिलोंग करता हूं और जानते हैं एक अपने दोस्त के माध्यम से कि इन्हें किस बीमारी में और कौन सा रिजल्ट आया है, तो बताइए। गुड मॉर्निंग। मुझे 3 से 4 महीने हो गए इस दवा को लेते हुए। मुझे बहुत अच्छी फीलिंग हो रही है, बहुत अच्छा रिजल्ट आया है। मुझे पहले जैसे एलर्जी जुकाम वगैरह बने रहते थे, कम से कम 3 साल लगातार ऐसे ही मुझे कोई दवाई सूट नहीं कर रही थी और कोई भी दवा लग नहीं रही थी। फिर मैंने इस दवा को यूज़ किया और लेना शुरू किया। फिर 2.5 से 3 महीने के अंदर मेरी ये बिल्कुल बीमारी ख़त्म हो चुकी है और मैं अच्छी तरह से, अच्छी कोई बात नहीं है, सही काम हो रहा है। तो आप बढ़िया है। तो आप पूरी तरह से स्वस्थ हैं? हाँ। क्या आप इस दवाई को अभी ले रहे हैं? हाँ, अभी भी ले रहा हूँ। कितनी डोज ले रहे हैं अभी? सुबह शाम एक कैप्सूल ले रहा हूँ। अच्छा, इससे पहले आपने कितनी डोज ली थी? मैंने 2 कैप्सूल सुबह और 2 कैप्सूल शाम को लेता था। वंडरफुल। क्या नाम है आपका? मनीष। कहाँ के रहने वाले हैं? पेनाट से। बहुत बढ़िया। तो दोस्तों आपने सुना होगा, मनीष के माध्यम से इन्हें एलर्जी थी और एलर्जी में इन्हें बहुत बेहतरीन रिजल्ट आया है। रॉकिंग रेनाटस।